चेम्बर्स ऑफ कॉमर्स द्वारा आज थी त्रिदिवसीय सीटेक एक्सपो नु आयोजन करायुं छे, जेनुं उद्घाटन केन्द्रीय कापड़ मंत्री स्मृति ईरानी द्वारा करायुं हतुं। तो अढ़ी वर्षे सूरत आवेला मंत्री स्मृति ईरानीए उद्योगकारोनी समस्याओ पण सांभळी हती। एक वर्ष बाद गाइडलाइन साथे सरसाणा कन्वेंशन सेंटर खाते सीटेक्स टेक्सटाइल मशीनरी अने एन्सिलरीज एक्सिबिशननु उद्घाटन केन्द्रीय कापड़ मंत्री स्मृति ईरानीना हस्ते करायुं हतुं। त्यारे दी सधर्न गुजरात चेम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री अने सधर्न गुजरात चेम्बर ट्रेड एंड इंडस्ट्रीज डेवलपमेंट सेंटरना संयुक्त उपक्रमे आयोजित सीटेक्स 2020-21 समग्र देशमां कोरोना महामारी पछी टेक्सटाइल उद्योगनी मशीनरी प्रदर्शित करतुं राज्यनुं सौ प्रथम प्रत्यक्ष B2B एक्जिबिशन सूरतमां योजायुं छे। ત્યારે મુખ્યમંત્રી વિજયભાઈ રૂપાણીએ પણ સીટેક્સ 2021ની સુરત અને ગુજરાત રાજ્યના કાપડ ઉદ્યોગ માટે મહત્વપૂર્ણ ગણાવીને તેની સફળતા માટે શુભેચ્છાઓ પાઠવી છે। COVID-19 ગાઈડલાઈન સાથે આયોજિત થનાર આ પ્રદર્શનમાં અહીં 100થી વધુ સ્ટોલોમાં ટેક્સટાઇલ મશીનરી એસેસરીઝ મેન્યુફેક્ચરર્સ અને તેમની વિશ્વની સૌથી અદ્યતન ટેકનોલોજી ધરાવતી એરજેટ લૂમ્સ, વોટરજેટ લૂમ્સ, રેપિયર લૂમ્સ, ઇલેક્ટ્રોનિક જેકા, ડોબી મશીન, વેલ્વેટ વિવિંગ મશીન, સર્ક્યુલર નીટિંગ, યાર્ન ડાઇંગ, વોપિંગ મશીન, ડિજિટલ પ્રિન્ટિંગ મશીનરી, વિવિધ પ્રિન્ટિંગ ઇંક, સુઇંગ મશીન, હીટ ટ્રાન્સફર મશીન, હોટ ફિક્સ મશીન, TFO જેવી ખૂબ મોટી સંખ્યામાં મશીનરી તથા એસેસરીઝ પ્રત્યક્ષ રૂપે પ્રદર્શિત થઈ છે, જેમાં કોન્સ્યુલેટ જનરલ ઓફ રિપબ્લિક ઓફ ઇન્ડોનેશિયા મુંબઈના કોન્સ્યુલ જનરલ હિઝ એક્સેલન્સી આગુઝ પ્રિહાતિન સપ્તોનો અને ઓફિસ ઓફ ધી ઇન્ડસ્ટ્રીઝ કમિશન રેટ એડી ઇન્ડસ્ટ્રીઝ કમિશનર એક્સટર્નલ HD શ્રીમાળી ચેમ્બરના પ્રમુખ દિનેશ નાવડિયા સહિતના ઉપસ્થિત રહ્યા હતા। આજે સાઉથ ગુજરાત ચેમ્બર ઓફ કોમર્સ અને ઇન્ડસ્ટ્રીએ સીટેક્સ 2021નું આયોજન કર્યું। દેશભરથી લગભગ 110 અમારા એક્ઝિબિટર્સ ટેક્સટાઇલ ઇન્ડસ્ટ્રીના અહીંયા આવ્યા છે। બધાને હું મારા તરફે અમારા રાજ્યમંત્રી દેવશ્રી ચૌધરીજી એમના બદલ ખૂબ ખૂબ અભિનંદન અને આભાર આપું છું। PPE સૂટ્સ આપણા દેશમાં ક્યારે બનતા નહોતા, કોવિડની લોકડાઉનની પરિસ્થિતિમાં 7,500 કરોડની ઇન્ડસ્ટ્રી ઊભી થઈ દેશમાં માત્ર 2 મહિનામાં જે દેશમાં એક પણ કંપની નહોતી PPE સૂટની, એમાં આજે 1100થી વધારે કંપનીઝ PPE સૂટ્સ બનાવે છે। આજે ભારત વિશ્વભરમાં સેકન્ડ લાર્જેસ્ટ એક્સપોર્ટર અને પ્રોડ્યુસર ઓફ PPE સૂટ્સ અને કિટ્સ થઈ ગયું છે। એ બદલ આજે પણ સુરતમાં જે આપણા PPE ઇન્ડસ્ટ્રી અને માસ્કની ઇન્ડસ્ટ્રી છે એમને પણ મારા તરફે અભિનંદન આપવા આવી છું। ખૂબ ખૂબ આભાર। આજ સાઉથ ગુજરાત બંગાલ સે હી એક સાંસદ ભારતીય જનતા પાર્ટી કી આજ ગુજરાત મેં સુરત મેં વિશેષ રૂપ સે ટેક્સટાઇલ ઇન્ડસ્ટ્રી મેં કિસ પ્રકાર સે ગુજરાતને અહેમ ભૂમિકા નિભાઈ ઉસકો ઉન્હોને સ્વયં દેખા ઓર ગુજરાત મેં ઇન્ડસ્ટ્રી કો ઉન્હોને આગ્રહ કિયા કે નઈ તકનીક કો લેકર બંગાલ મેં ઇન્ડસ્ટ્રી કે સાથ સમન્વય કરે તાકી બંગાલ ભી નઈ ઊંચાઈઓ કો છુએ ઓર અભિલાષા ઇન્હોને વ્યક્ત કી કે ભારતીય જનતા પાર્ટી કી સરકાર કે નેતૃત્વ મેં બંગાલ મેં વિકાસ કા ઉદય હોગા ઓર ઇસ અભિલાષા કો સભી યહાં પે જો ઉપસ્થિત હૈ ગુજરાત મેં સાઉથ ગુજરાત ચેમ્બર ઓફ કોમર્સ કે જીતને ભી મહાનુભાવ ઉપસ્થિત હૈ ઉન સબને અપની તાલીઓ કી ગડગડાહટ સે ઇસ અભિલાષા કા સમર્થન કિયા। જબ હમકો પતા ચલા કે યહાં એક એક્સપો હો રહા હૈ ટેક્સટાઇલ કા ઓર માનનીય કેન્દ્રીય મંત્રી ટેક્સટાઇલ યહાં ઉપસ્થિત હોને વાલી હૈ, મેં ખુદ આગ્રહ પ્રકાશ કિયા હૈ કે મેં દેખના ચાહુંગી और इनका साथ आके इस एक्सपो में भाग लिया। जब देखा है कि मेक इन इंडिया के माध्यम से नए मशीन को कैसे अपनाया गया है और सूरत में टेक्सटाइल इंडस्ट्री का जैसे बढ़त हो रहे और पश्चिम बंगला का आप जानते हैं कि टेक्सटाइल खासतौर पे सिल्क कॉटन इसमें बहुत अच्छा एक सुनहरी इतिहास भी है, इनको कैसे आगे बढ़ाया जाएगा। प्रधानमंत्री जी का जो सपना है जो मेक इन इंडिया के माध्यम से देशी टेक्नोलॉजी के माध्यम से हम लोग कैसे पश्चिम बंगला में इसको ले पाएंगे, इसलिए मैं आग्रह किए हैं चेंबर ऑफ कॉमर्स के सभी महानुभावों के पास आप लोग भी हमको मदद कीजिएगा ताकि पश्चिम बंगला की वर्ल्ड क्लास जो सिल्क इंडस्ट्री जो कॉटन इंडस्ट्री है उसको हम लोग और भी पीछे से आगे बढ़ा सकते। दीदी ने कहा है गुजरात नहीं बनने देंगे बंगाल। देखिए गुजरात में पिछले
कई सालों से जैसे सफलता मिले है, आज पूरा देश उन्नति का नाम पे गुजरात को जिक्र करते हैं। पूरा देश ही नहीं है, दुनिया आज गुजरात को उल्लेख करती है। जो महल भयभीत का महल दीदी और दीदी का सहकारी ने बना के रखना चाहते हैं, रचना करना चाहते हैं। आज पश्चिम बंगला के गांव-गांव से दूर दूर से बहुत सारी कर्मी लोग जो इस सूरत में गुजरात में इंडस्ट्री, गोल्ड इंडस्ट्री, डायमंड इंडस्ट्री और टेक्सटाइल इंडस्ट्री में काम करने के लिए आते हैं, और ये सब लोगों का जो अनुभव है गुजरात कैसे भाजपा शासन में कैसे आगे बढ़ गया है, वो अनुभव गांव-गांव तक पहुंच गया है। और उसी का कारण पश्चिम बांग्ला में पिछले लोकसभा चुनाव में हमको इतना बड़ा सफलता मिला है। और विधानसभा चुनाव में, आने वाले विधानसभा चुनाव 21 में पश्चिम बांग्ला के जनता भी निर्णय ले चुके हैं। प्रधानमंत्री जी का नेतृत्व में, जैसे पश्चिम मोदी जी का नेतृत्व में गुजरात का पहले विकास हुआ था, उसे दौरे में आगे लगातार आगे बढ़ रहे, और आज प्रधानमंत्री जी का नेतृत्व में के जो विकास के दौरे में आगे है, ऐसे पश्चिम बांग्ला भी मोदी जी का नेतृत्व में, भाजपा के नेतृत्व में जाना चाहिए। मैं देवश्री चौधरी जी, दर्शनाबेन जरदोश जी, सर्वप्रथम पीड़ित परिवारों के प्रति अपनी संवेदना व्यक्त करना चाहते हैं, उन बच्चों के प्रति श्रद्धांजलि अर्पित करना चाहते हैं जिनका सुनहरा भविष्य छीना गया। मुझे ज्ञात है कि NCPCR इस वक्त उनसे रिपोर्ट की दरकार व्यक्त कर चुकी है। रिपोर्ट आने के बाद ही NCPCR की ओर से कोई विशेष टिप्पणी आ पाएगी। वर्तमान में मैं इतना ही कहना चाहूँगी कि महाराष्ट्र में जिन बच्चों का निधन हुआ वो हम सब के लिए, देश भर के नागरिकों के लिए दुख के सौजन्य से सिटेक्स 2021 नामक एग्जीबिशन का उद्घाटन रहा, जिसमें मैं और महिला बाल विकास मंत्रालय की राज्य मंत्री देवश्री चौधरी जी, हमारी सांसद दर्शनाबेन जरदोष के साथ उपस्थित होने का हम सबको सौभाग्य प्राप्त हुआ। हमारी इस एग्जीबिशन में देशभर से 110 एग्जीबिटर्स आए हैं। विशेष रूप से अभिनंदन के पात्र हैं वो कारीगर जिन्होंने लॉकडाउन की स्थिति में नई मशीनों का निर्माण किया है। प्रधानमंत्री जी के आत्मनिर्भर भारत के सपने को साकार करने में एक अहम भूमिका निभाई है। साथ ही आप सबको ज्ञात है कि जब कोरोना महामारी देश में दस्तक दे रही थी, हमारे देश में एक भी PPE सूट की इंडस्ट्री नहीं थी। आज शून्य से 1100 से ज़्यादा कंपनियाँ खड़ी हो गई हैं। 7,500 करोड़ का बिजनेस इन कंपनियों ने किया और विश्व भर में हिंदुस्तान को दूसरी श्रेणी पर लाकर खड़ा कर दिया। मात्र 2-3 महीने की ही मेहनत में हिंदुस्तान और हिंदुस्तानी की प्रतिभा को प्रमाणित करने वाला इससे सुनहरा उदाहरण हाल फिलहाल में ये देखने को मिला है। इसलिए भी आज इंडस्ट्री को सूरत में आकर विशेष मैंने अभिनंदन दिया और आभार व्यक्त किया। सूरत पधारेला केंद्रीय कापड़ मंत्री सीटेक्स ना उद्घाटन बाद कापड़ उद्योगकारों की समस्या पण सांभळशे। ब्यूरो रिपोर्ट सूरत।